ते दहा जानेवारीला एक महिला आमच्या स्टेशनला आली होती तिने ती विरारला राहणार होती ती आणि तिचा नवरा शताब्दी हॉस्पिटलला औषध उपचाराला आली होती त्यावेळी तिचा मुल नवरा जो होता तो पाहिला आणण्यासाठी घरी विरारला परत गेला होता त्या दरम्यान ती महिला एक हॉस्पिटलच्या आवारामध्ये बसली होती तर तिच्याजवळ एक महिला आली आणि तिने तिच्याशी ओळख काढली विश्वास संपादन केला त्यानंतर जवळजवळ हॉस्पिटलमध्ये ती महिला आणि म्हणजे जी फिर्यादी महिला आहे आणि तिचा बाळ घेऊन ती जी आरोपी महिला होती ती थी होती तिच्याबरोबर आणि ती बाळ घेऊन ती हॉस्पिटलमध्ये फिरत होती म्हणजे असं वाटत होती थी की तिच्यावरती थी फिर्यादी ही कोणतरी नातेवाईक सोबत आलेली आहे आणि असं तिने तिचा विश्वास संपन्न केला जवळजवळ एक एक दीड तास तरी ती आरोपी महिला त्या फिर्यादी महिलेबरोबर होती आणि नंतर तिने सांगितलं की जा आता तू थकली आहे जरा बाथरूमला जाऊन तोंड धुवून असं म्हटलं आणि मग तिने सांगितलं की मूल मग हे मूल जे आहे ते आरोपीने स्वतःकडे घेतलं आणि फिर्यादीला सांगितलं तुम्ही तोंड धुवून या मग ती फिर्यादी तोंड डुवायला गेलेली असताना ही मूल घेऊन ती पळून गेलेली आहे असा आम्ही त्यावेळी मग तो गुन्हा नोंद केलेला आहे आणि तो गुन्हा नोंद केल्यानंतर आमच्याकडे आल्यानंतर त्या बाईचं वर्णन आमच्याकडे काहीच नव्हतं मग आम्ही तिथले सर्व सी सी टी व्ही फुटेज बघितले त्या सी सी टी व्ही फुटेजमध्ये एक महिला ते मूल घेऊन जाताना दिसली मग ती रिक्षात बसली होती त्या रिक्षाचे अनुषंगाने सुद्धा आम्ही ते सी सी टी व्ही फुटेज बघितलं तर ते माल मालाडवेस मालवणीपर्यंत गेलेली दिसली मग ते दिसल्यानंतर आम्ही तिथपर्यंत सगळे पूर्ण पोलीस पथक मालवणी किंवा आमच्या झोनल डी सी बी साहेबांच्या आदेशानवे सर्व प पोलिसांचे पोलीस पथक मालवणी येथे म्हणजे कोम्बिंग ऑपरेशन सुरू केलं मग त्याला घाबरून ती महिला जी आरोपी महिला होती ती घाबरली आणि तिने ते मूल होतं ती घेऊन वंदराई पोलीस स्टेशनला गेली आणि तिथे जाऊन तिने सांगितलं की हे मूल मला रस्त्याच्या कडेला पडलेलं भेटलं म्हणून मी तिथे जमा करायला आलं त्यांनी आम्हाला लगेच कॉन्टॅक्ट केला त्यावेळी आम्हाला म्हणजे त्या ओझरचं जे वर्णन होतं त्या महिलेचं आणि त्या वंद्राई पोलिस्टेनला जी आलेली महिला होती त्याचं वर्णन आम्हाला सारखं वाटलं म्हणून आम्ही लगेच आमची टीम पाठवली आणि त्या लहान मुलाला आणि त्या महिलेला घेऊन आलो पोलिस स्टेशनला त्या महिलेकडे आम्ही चौकशी केली त्या चौकशी केल्यानंतर तिनेच ते मूल पळवले असल्याची खात्री झाली त्यानंतर त्या गुन्ह्यामध्ये तिला अटक करून कोर्टापुढे हजर करण्यात आलेलं आहे दस जनवरी हमारे पोलिस में एक महिला आई थी वो विरार की वाली ही थी और उसको 20 जनवरी को शताब्दी हॉस्पिटल हुआ डिलिव्हरी उसको लडका हुआ था और वो लडके का के लिए वो हॉस्पिटल में आई थी वो उसके साथ में उसका आदमी भी आया था लेकिन वो आदमी जब आया साथ में तभी उस उन्होंने कुछ फाइल नहीं लाया था इसलिए डॉक्टर ने बोला कि फाइल लेके आ जाइए इसलिए उनका जो आदमी था वो फाइल लाने के लिए विरार गया तभी वो औरत शताब्दी हॉस्पिटल के कंपाउंड में बैठी थी तभी एक दूसरी एक औरत उसके आके बात करने लगी वो उसने पहचान निकाला और उसका जो विश्वास था वो संपादन किया और उसके साथ में वो जो डिलीवरी हुई थी यानी वो कंप्लेटेंट थे उसके साथ में वो औरत हॉस्पिटल में उसको मदद के हिसाब से घूम रही थी और उसका जो बच्चा था वो तो खुद हाथ में लेके पूरे हॉस्पिटल में घूम रही थी जैसे कि कोई रिश्तेदारी है और एक डेढ़ घंटा होने के बाद वो औरत ने बताया कि तुम्हारा भी तुम बहुत थक गई हो तुम्हारा मुँह खराब हो गया है तो तुम बाथरूम में जाके फ्रेश होके आ जाओ इसलिए वो जो औरत थी कंप्लेनेंट वो बाथरूम में गई बाथरूम में जाने जाके आ, आ गई और उसने जो बच्चा था वो औरत के पास दिया था बाथरूम से वो रिटर्न आई तभी देखा कि वो औरत नहीं है तो उन्होंने बहुत ढूंढा लेकिन उधर किधर नहीं मिला तो तुरंत पुलिस स्टेशन में आ गई तो हमने तुरंत वो किडनेपिंग का केस रजिस्टर किया और वहाँ के आजू बाजू के जब सीसीटीवी फुटेज चेक किए तो एक एक जो लेडीज़ थी वो बच्चा लेके रिक्शा में बैठी ऐसा दिखाई दिया फिर वो हिसाब से हमने सभी एरिया के सीसीटीवी फुटेज चेक किए तो जो औवरत थी रिक्शा में बैठी थी तो वो रिक्शा मालवनी की तरफ गई फिर वो हिसाब से हमने मालवनी में पूरे जोनल डीसीपी के अंडर पूरा कोम्बिंग ऑपरेशन शुरू किया कोम्बिंग ऑपरेशन शुरू करने के बाद वो जो बच्चा चुराने वाली औरत थी वो डर गई और उसने वो जो बच्चा है वो वंदराई पुलिसन में जाके दे दिया वहाँ बोला क्या मुझे वो रास्ते में मिल गया फिर वो हिसाब से वंदराई पुलिस से हमको फ़ोन आया कि एक ऐसा बच्चा मिला हुआ है हमने वो जब छानबीन की तो वो बच्चा वही निकला और जो हुलिया था औरत का वो हुलिया सेम वो हुलिया वो वंदराई पुलिसन में जो आई थी उसका था हमने तुरंत वहाँ टीम भेजी और वो औरत को ताबे में लेके और बच्चे को लेके पुलिस स्टेशन में लेके आए वहाँ उसके पास वो औरत के पास इंक्वायरी करने के बाद उसने वो गुनाह किया था वो कबूल किया वो औरत को अभी हमने अरेस्ट किया है और कोर्ट के सामने पेशी की उस मैं अनिल जयवाल बोल रहा हूँ मेरे बच्चे का तबीयत ठीक नहीं था उसको लेके आया काीबली हॉस्पिटल में तो रिपोर्ट थोड़ा हमारा गड़बड़ हो गया तो मैं उसको साइड में रख के चला गया था स्टेशन पर लेने के लिए भाई से वो फोन किया था रिपोर्ट लाने के लिए स्टेशन पर आया तो मैं गए लेने के लिए फिर तो उसके बाद ये लोग दोनों बैठ के बात बातचीत हैं उसके बाद है, मैं था है उस टाइम और बच्चा ले के इनसे बात करके वो निकल गए बाद में हम लोग को पता चला तो हम लोग आए पुलिस चौकी में काली बली पुलिस चौकी में आए तो वहाँ से बात किया तो लोग गए चेक किए पूरा रिपोर्ट चालू किए उसके बाद हम लोग दो बजे बच्चा मिला पहले मैं आई घर पर से वो जो आगे गेट है गेट पे मैं बैठी तो मेरे पास आई बोली कि नौ नंबर पे मैं बोली नहीं मैं मेरा आदमी आएगा तभी मैं जाऊंगी पावती लेने तो बोल रही है कि नहीं तुम चलो मेरे साथ मैं देखी हूँ तो मैं गई पावती कटा के फिर बोली मैं अपने आदमी के पास जा रही हूँ तो बोल रही नहीं तो चलो तुम्हारा आदमी तो पीछे से आ रहा थे जैसे ही मैं गई एक नंबर पे तो वैसे मेरे पीछे से मेरा आदमी आया मैं लाइन लगाई वहाँ पे तो डॉक्टर बोला कि जाओ नौ नंबर से तुम मथा लाओ भर्ती कागज तो मैं इनको दे दिए चले गए तो मेरे से हाथ से बाबू ले ली तो मैं बोली नहीं मैं बाबू नहीं दूंगी तो आगे कदम बढ़ा दी नीचे उतरने के लिए तो मैं भी उसके पीछे आई सत्रह बोल रही है कि कि जो है है जाके जाके धो धो लो लो मैं मैं बोली नहीं धुलना कह अरे जाके चलो मैं खड़ी हूँ तो मैं गई वहाँ बाथरूम में बाथरूम में मुँह नहीं धुली मैं तुरंत आई तो देख रही हूँ वहाँ पे तो वो वह है ही नहीं लेके उस वक्त आपके पति कहा थे और जो महिला ने जिस बच्चे को आपके बच्चे को जो चोरी किया है क्या महिला आप क्या आप उस महिला को जानते थे नहीं मैं उसका कोई पहचान ही नहीं है अपना नकाब भी नहीं उतारी है पीछे हाँ। तो महिला ने आपसे क्या परिचय किया बस यही बोली कि मैं जरा उससे पूछा कि तुम किस लिए यहाँ पाई हो तो बोल रही है कि मेरा आदमी बिरार गया है अभी चार पाँच बजे आएगा मैं दवा ले लूँगी तभी जाऊँगी तो बोली कि तुम, तुम किस लिए रो रही हो मैं बोली मेरे बाबू का सुबह से तबीयत नहीं अच्छा है मैं दवा खाना आई हूँ तो ले के चली गई तब फिर उसके बाद मैं सिक्योरिटी को बोली तो सिक्योरिटी बोला यहाँ पे कैमरा नहीं चल जल्दी से जाओ पुलिस चौकी में मैं पुलिस चौकी में आई